हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए निशान डार्सन रेडिगो का कार है, जिस कार के अंदर अजीब सा साउंड निकलता है। अगर आप कोई भी गड्ढा रास्ते के अंदर चलते हो, चलने के टाइम आगे से बहुत ही ज़्यादा नॉइस निकलता है। इस नॉइस की वजह से इसका जो टायर है, आगे वाला जो टायर है, टायर भी ऊपर नीचे होता है, टायर भी हिलता है। अभी इसको खोलने की बाद देखता है इसका क्या प्रॉब्लम है। अभी मैं खोल रहा हूँ। यहाँ पर देखिए इसका जो सस्पेंशन का जो आता है, मेरे ख्याल से इसका जो आता है, आता ख़राब है। अभी इसका जो आता है, आता खोल रहा हो। खोलने की बाद आप लोगों को दिखाऊंगा इसका जो सस्पेंशन का आता है, आता किस तरीके से ख़राब होता है, और आते के अंदर सस्पेंशन आता के अंदर क्या चीज़ ख़राब होने की वजह से इस तरीके का नॉइस निकलता है, और आगे वाला जो कार का टायर है वो हिलता है। यहाँ पर देखिए ये जो आता है, आता के अंदर बुश होता है। ये जो बुश है, ये बुश प्रॉपरली पूरा का पूरा ख़राब हो चुका है। अभी मैं देखिए इसका जो सस्पेंशन का आता है, दो आता मैंने ऑर्डर करके लेके आया हूँ पहले से ही। अभी मैं इसको अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ आप लोगों के सामने। ये देखिए इसका जो सस्पेंशन का नया आता है, मैं अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ। अभी मैं दिखा रहा हूँ इसका जो रबर है, रबर भी आप लोगों को मैं दिखाऊँगा। देखिए इस तरीक़ा का नया माल आता है। ये देखिए इसका जो रबर है ज़रा सा भी नहीं हिलते हैं। अभी इसको लगाऊंगा, लगाने के बाद इसका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएंगे। ये देखिए मैं इसको डाल रहा हूँ अंदर। ये देखिए लगा रहा हूँ इसको। ये देखिए आता किस तरीके से लगाया जाता है। यहाँ पर एक नाट लगाए जाएंगे। लगाने के बाद आगे से और एक नाट डालेंगे। ये देखिए अभी आगे वाला जो हाथा का जो बोल्ट है उसको मैं डालूंगा यहाँ से। ये देखिए इस जगह से आगे वाला जो बोल्ट है इसको डाल दूंगा। यहाँ से डालने के बाद बहुत ही अच्छी तरीके से आपको टाइट करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसका जो आटा का जो गुड़ी है, मेन गुड़ी है, इसको यहाँ पर डाल देना है। इस तरीके से डालने के बाद हाथुड़ी से थोड़ा थोड़ा मारना है। हाथुड़ी से धीरे धीरे मारने से क्या होगा कि इसका जो गुड़ी है वो इसका अंदर घुस जाएंगे, हाफ्स के अंदर घुस जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर भी एक लॉक नट आपको लगाना है। लगाने के बाद मैं एक्चुअली तीनों नट को लगा चुका हूँ। अभी मैं टाइट कर रहा हूँ। आपको भी इस तरीके से टाइट कर देना है। ये देखिए मैं टाइट कर रहा हूँ। ये देखिए फाइनली राइट साइड का जो सस्पेंशन आता है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इसका जो टायर है, टायर को अटैच कर रहा हूँ, टायर को लगा रहा हूँ। टायर को लगाने के बाद अभी देखिए लेफ़्ट साइड का जो टायर है इसको मैं खोलूँगा। लेफ़्ट साइड का टायर को खोलने के बाद उसके बाद फिर से सेम टू सेम मैं चेंज करूँगा। इसका जो लेफ़्ट साइड का जो आता है उसको भी खोलूँगा। खोलने के बाद मैं चेंज करूँगा। चेंज करने के बाद इसका जो नॉइस था, पहले से जो नॉइस था, इसका जो टायर बम्परिंग कर रहा था, ये प्रॉब्लम टोटली हट जाएंगे। ये देखिए खोलने की जो प्रोसेस है थोड़ा थोड़ा मारना पड़ता है। नहीं मारोगे तो फिर नहीं निकलेंगे। थोड़ा बोल्ट को खोलने के बाद थोड़ा थोड़ा मारना होता है। और ये देखिए नीचे वाला जो बोल्ट है इसको खोल रहा हूँ। ये देखिए इसको भी मैं खोल चुका हूँ। खोलने के बाद अभी नया जो हाथा है, नया हाथा को मैं लगा रहा हूँ। ये देखिए इसी तरीके से अगर आपका कार भी कभी कभी साउंड निकलता है, गड्ढा रास्ता के अंदर चलने की वजह से बहुत ही ज़्यादा साउंड निकलता है, तो फिर आपका काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि ये जो सस्पेंशन आता है अभी जो मैं चेंज कर रहा हूँ वो चीज़ ख़राब है। या फिर इसका लिंक रॉड, स्टीयरिंग बॉल जॉइन, टायरिंग, टायरोटोन गुडी, इन चीज़ों का वजह से आप गड्ढा रास्ते पर चलने की वजह से जो साउंड निकलता है, इन सभी चीज़ का वजह से निकलता है। फाइनली कंप्लीट हो चुका है इस कार का आता को लगाना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो फिर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं मेरा चैनल पर इसी तरह इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियो लेके आता रहता हूँ।